दोस्तों देखिए, ये दिवाली के पटाखे हैं, मैंने जलाए थे दिवाली के पटाखे। देखिए ये सुतली बम है, ये है सुतली बम। ये देखिए चिटपट है, चिटपट लिखा हुआ है इस पे। इसको चलाते हैं, चिटपट चिटपट की आवाज आती है, पट पट पट। ये देखिए पॉप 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 पटाखे हैं ये। ये देखिए पॉप पॉप पटाखे हैं ये, इसको दिखाता हूँ कैसे हैं ये। ये देखिए पॉप पॉप पटाखे हैं, देखिए पॉप पॉप का डिब्बा है ये। इसमें देखिए ये पटाखे निकले हुए हैं।